दोस्तों, जमाई जिसको गुजराती में बगासा कहते हैं, इसके मुतालिक हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला इसको पसंद नहीं करते। और एक हदीस में है कि जब किसी को जमाई आवे और वो हा हा करके आवाज़ निकाले तो इस पर शैतान हंसता है। असल में जमाई ये सुस्ती और काहिली की अलामत है, इसलिए इसको शरीयत में पसंद नहीं किया गया। अब अगर किसी को जमाई आ रही है तो जहां तक हो सके उसको रोकने की कोशिश करे, कोई भी तरीका अपनावे, जैसे यूं होठ को दांत से दबा दे या कपड़ा रख दे, किसी भी तरह रोक ले। अच्छा, आ गई किसी को, तब ये करे मुंह ना फाड़े, बल्कि बाया हाथ यूं इस तरह रख दे। अगर वो नमाज में है, नमाज की हालत में है और कयाम में है, इस वक्त अगर जमाई आ रही है तो फिर यूं दाहिना हाथ इस तरह यूं रखे, इसलिए कि इसमें बाया रखने जाएगा तो फिर दाहिना भी हिलाना पड़ेगा, तो नमाज में ज्यादा हरकत करना है मुनासिब नहीं। और अगर कोई नमाज में क़ियाम के अलावा दूसरी हालत में या ऐसे भी बाएं हाथ की जगह अगर दाहिना हाथ भी रख ले तब भी कोई मसला नहीं।